Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hi dear students, how are you? Hope you will be fine. Dear students, in this video clip, today we are going to discuss Unit 5 of the English book of Class 8. So, the title of this unit is The Dance Awake. So, the title of this unit is The Dance Awake. So, first of all, you have to open page number 44 and to look at your books. Okay, dear students, before discussing and explaining this poem, because this is a poem, so first of all, we should have to explain and discuss some terms, because these terms and these idioms are so much important to be discussed. If we don't know about these terms, so it will be too much difficult for us to understand the poem. So first of all, now we are discussing these terms. So first of all, in a poem there are figure of speech, for example simile, metaphor, personification. So what is mean by simile and what is mean by metaphor and what is mean by personification? So first of all, we will discuss that what is mean by simile, what is mean by metaphor and personification, and we will also discuss the mood and theme and background, because these terms and these points are so much important to be understand a poem and to understand a poem. So first of all, what is mean by simile? So simile means to compare two things with the help of like or as. Like or as. अशआर या पोएम जो होते हैं, नज़म जो होते हैं, इसमें शायर लोग जो होते हैं, ये एक चीज़ का तशबीह दूसरी चीज़ के साथ देता है. जब इसमें वो लाइक और एस को इस्तेमाल करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? सिमिली. फॉर एग्जांपल, शायर लोग जो हैं अपने, मिसाल के तौर पर अपने महबूब का या किसी दूसरी चीज़ का इसका तशबीह जो है वो दूसरी चीज़ों के साथ वो देता है. मिसाल के तौर पर अक्सर शायर जो है वो कहता है मेरा महबूब जो है वो एक फूल की तरह है, वो चांद की तरह है वगैरह. तो ये कभी जो होता है होते हैं, ये कभी सिमिली होते हैं और कभी मेटाफर. व्हेन वी कंपेयर टू थिंग्स विद द हेल्प ऑफ लाइक और एस, सो दिस इज कॉल्ड सिमिली. फॉर एग्जांपल, जब हम एस और लाइक की मदद से दो अल्फाजों को एक दूसरे के साथ तशबीह जब हम देते हैं तो उसे क्या कहते हैं? सिमिली. फॉर एग्जांपल, मैं ये कहता हूँ कि अली इज लाइक अ लायन. जो मैंने ये कहा कि अली इज लाइक अ लायन, सो दिस इज कॉल्ड तशबीह एंड सिमिली. या जब मैं ये कहता हूँ कि अली इज एज ब्रेव एज लायन, सो दिस इज कॉल्ड सिमिली. व्हेन आई कंपेयर टू थिंग्स with the help of like or as, so this is called simile. And when I directly compare two things to say one thing is the other, directly. When I directly compare two things, so this is called metaphor. For example, I say that Ali is lying. When I use like and as, so this is called simile. And when I don't use like and as, so this is called metaphor. When I directly say that Ali is lion, so this is called metaphor. And when I compare Ali with the lion with the help of like or as, for example, I say Ali is like a lion or Ali is as brave as lion, so this is called simile. And what is mean by personification? Personification means giving human qualities to non-living things. जब हम नॉन लिविंग थिंग्स को ह्यूमन क्वालिटी, इंसानों की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, सिफात है, ये जो हम नॉन लिविंग थिंग्स को देते हैं तो इसे क्या कहते हैं? इसे पर्सनिफिकेशन कहते हैं. मिसाल के तौर पर मैं ये कहता हूँ कि फूल जो है वो मुस्कुराता है, या मैं ये कहता हूँ कि सॉरी कि फूल जो है वो हंसता है, या फूल जो है मेरे साथ बातें करता है, या मिसाल के तौर पर मैं ये कहता हूँ कि ये दीवार जो है ये मुझे बहुत गौर से देखता है, तो दीवार जो है या फूल वगैरह जो है ये हंसते नहीं और नई गौर के साथ देखते हैं, लेकिन हमने दीवार को फूल को
एक ह्यूमन क्वालिटी दिया, पर्सन का क्वालिटी दिया, इसलिए इसे क्या कहते हैं, पर्सनिफिकेशन। शायर जो है, पोएट्स जो है, अपने अशआर में अक्सर जो है वो क्या कहते हैं, इसको इस्तेमाल करते हैं पर्सनिफिकेशन। अक्सर शायर लोग कहते हैं कि आसमान जो है, आसमान रोता है वगैरह, इससे मिसाल ये होता है कि बारिश होती है वगैरह, तो इसे क्या कहते हैं, पर्सनिफिकेशन। And the next thing is mood. It is so much important in the poem to be discussed what is the mood of the poem. Mood से ये जानना जरूरी है कि इस poem का mood क्या है। अक्सर शायर जो है वो happy mood में होते हैं, कभी कभार वो जो है वो गमकी mood में होता है, sad mood में होते हैं, कभी कभार वो ऑप्टिमिस्टिक होता है यानी वो पुरउम्मीद होता है, या कभी कभार वो बहुत ताज्जुब में होता है। तो ये मुख्तलिफ मूड्स हैं, ये हम इस पोएम का डिस्कस करेंगे कि इस पोएम का मूड क्या है। इसके अलावा थीम, इस पोएम का थीम क्या है। सो द डांस अवे, थीम मींस व्हाट इज द टाइटल एंड व्हाट इज द टॉपिक ऑफ दिस पोएम। सो थीम मींस टॉपिक, मौजू क्या है इस पोएम का, तो ये भी हम डिस्कस करेंगे कि इस डांस अवेक जो है, ये पोएम जो है, सॉरी, इसका थीम क्या है, तो ये हम डिस्कस करेंगे कि डांस अवेक जो है इसका थीम क्या है। ये डांस अवेक है, या ये दूसरा थीम भी हम लेते हैं मिसाल के तौर पर, इसका थीम जो है वो क्या है, वो फ्रीडम है, आजादी है। इसके अलावा बैकग्राउंड समझना भी बहुत जरूरी है किसी पोएम को समझने के लिए, कि जब शायर एक पोएम लिखता है तो इसका एक पस मंजर होता है, तो ये पस मंजर जो होता है वो भी, ये भी बहुत जरूरी है। हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस पोएम का पस मंजर क्या है, बैकग्राउंड क्या है। तो ये पोएम जो है, ये डांस अवेक, ये ऑटो लेलेन बोहेनन, ये पोएट का नाम है, उसने लिखा है, और इसका पस मंजर जो है वो ये है कि इस पोएम में, इन दिस पोएम ही रिमाइंड द रीडर्स ऑफ द हार्डशिप्स दैट अफ्रीकन अमेरिकन्स हैड एक्सपीरियंस इन द पास्ट। ही सेज दैट आफ्टर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ स्लेवरी एंड हार्डशिप्स, फाइनली एवरीवन विल बी एबल टू फुली एंजॉय द नाइस डे। इस पोएम का पस मंजर और बैकग्राउंड जो है वो ये है कि अफ्रीकन अमेरिकन लोग जो होते जो थे, ये बहुत मुश्किलात के साथ उनका सामना था, उसके बाद वो इनका उनका ये मुश्किलात जो थे वो बहुत कम हुए थोड़े थोड़े बहुत, तो उसके बाद वो शायद जो है वो थोड़ा सा ऑप्टिमिस्टिक है, पुरउम्मीद है, उसका ख्याल ये है कि इसके बाद जो है इंशाल्लाह वो क्या होगा, उसका ख्याल ये है कि इसके बाद जो है ये मुश्किलात जो है, डिफिकल्टी जो है, ये अब खत्म होंगे और इसके बाद एक नया सूरज, एक नया दिन जो है वो हम देखेंगे। यानी मिसाल ये है कि हमको आज़ादी मिलेंगे इसके बाद, हमने बहुत से तकालीफ जो है वो बर्दाश्त किए, बहुत से मुश्किलात का सामना हमने किया, लेकिन इसके बाद जो है वो शायर ऑप्टिमिस्टिक है, और इसका मतलब ये है इस पोएम का कि अब ये मुश्किलात जो है वो खत्म हुए, डिफिकल्टीज खत्म हुए, अब जो है वो आज़ादी का सूरज जो है वो तुलू हो चुका है, और इसके बाद क्या होगी, हमें आज़ादी हासिल होगी। तो ये पोएम ऑटो लेलेन बोहेनन, ये शायर का नाम है, उसने लिखा है। अभी हम आते हैं इस पोएम के ट्रांसलेशन की तरफ। सो यू शुड हैव टू लुक इट योर बुक्स, पेज नंबर 46। रीडिंग, फर्स्ट ऑफ ऑल वी रिसाइट दिस पोएम एंड आफ्टर दैट वी विल ट्रांसलेट दिस पोएम। सो नाउ लुक इट योर बुक्स, द डांस अवेक, अ फ्लैश ऑफ स्मोल्डरिंग फ्लेम एंड फायर इग्नाइट्स द ईस्ट, देन हायर ओवर ऑल द स्काई सो ग्रे फॉर लॉन्ग, the torch of gold is born. The dance awake, the dawn of thousand dreams and thrills, and music singing in the hills, a paean of eternal spring, voices the new awakening. The dance awake, whispers of pent-up harmonies, with the mingled fragrance of the trees, faint snatches of half-forgotten song, fathers torn and numb, the boon of life he craved, awaited long, has come.
Now we are translating this poem. So look at the past tense of this poem. So it started with the dance awake. The dance awake means सूरज यानी सूरज का तुलू होना अवेक मीन तुलू होना उठना और जागना और डान जो है डान जब सुबह की वक्त वो सूरज जो है वो तुलू होती है और ये इसका रोशनी जब जाहिर होती है तो उस वक्त को हम क्या कहते हैं डांस यानी द डांस अवेक मीन सूरज का जागना सूरज का तुलू होना सूरज का उठना सो अभी ये शायर जो है ये सूरज का ये उठना जो है इसका ये इस शेर में जो है वो इसका बहुत ज्यादा रिपीटेशन करता है बार बार इस जुमले को और इन अल्फाज को बार बार वो लाता है और इसका तशबीह मुख्तलिफ चीजों के साथ वो देता है अभी वो क्या कहता है द डांस अवेक सूरज का ये उठना जो है सूरज का तुलू होना जो है अ फ्लैश ये एक चमक है ये एक किरण है ऑफ स्मोल्डरिंग फ्लेम एंड फायर स्मोल्डरिंग मीन सलगना स्मोल्डरिंग मीन सलगना सलगना यानी वो ईंधन जो रोशन होता है लेकिन इसमें वो शोला जो है और फायर आग जो है वो इसमें नहीं होता तो उसे क्या कहते हैं स्मोल्डरिंग सो द डांस अवेक सूरज का ये तुलू होना जो है अ फ्लैश ये एक किरण है ये एक चमक है ऑफ स्मोल्डरिंग फ्लेम सुलगती हुई आग की एंड फायर सुलगती हुई फ्लेम शुगली की एंड फायर और आग की यानी सूरज का ये उठना जो है ये सुलगती हुई शोले और आग की एक चमक होता है जब हम सूरज तुलू होने के वक्त जो है वो मशरिक की तरफ देखते हैं तो ये बिल्कुल ये सुलगती हुई आग और शोले की तरह वो दिखाई देता है इसलिए वो शायर क्या कहते हैं द डांस अवेक सूरज का ये उठना तुलू होना जो है अ फ्लैश ऑफ स्मोल्डरिंग फ्लेम एंड फायर ये सुलगती हुई शोले और आग की एक चमक की तरह होता है इग्नाइट्स मीन एनलाइटन रोशन करना इग्नाइट्स और ये रोशन करता है द ईस्ट मशरिक को ये सूरज जो है तुलू होने के वक्त इग्नाइट्स ये रोशन करता है द ईस्ट मशरिक को रोशन करता है दिन हायर यानी फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है ये ऊंचा जाता है ऊंचे से ऊंचा वो जाता है ओवर ऑल द स्काई और पूरे आसमान पर ये छा जाता है सो ग्रे खाकिस्त्री रंग में ये पूरे आसमान पर छा जाता है फॉरलॉन तने तनहा फॉरलॉन मीन अकेला तने तनहा ये जो है पूरे आसमान पर छा जाता है और इसके बाद क्या होता है द टॉर्च ऑफ गोल्ड इज बॉर्न द टॉर्च ऑफ गोल्ड टॉर्च मीन चमक गोल्ड मीन सोना यानी सोने की एक चमक इज बॉर्न पैदा होती है पूरी स्टिंगा का मतलब क्या है यानी सूरज का उठना जो है ये सुलगती हुई शुक्ले और आग की एक चमक की तरह है जो मशरिक को रोशन करता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता आगे जाता है ऊपर जाता है और इसके बाद पूरे आसमान पर ये छा जाता है और उसके बाद खाकिस्तरी रंग में और तने तनहा जो है ये पूरे आसमान पर छा जाता है और इसके बाद सूरज की सोने की एक चमक जो है वो पैदा होती है इसके बाद दूसरी स्टिंगा में शायर क्या कहता है द डांस अवेक सूरज का ये उठना जो है तुलू होना जो है द डॉन ऑफ थाउजेंड ड्रीम्स एंड थ्रिल्स ये यानी सूरज का ये जागना जो है द डॉन ये जागना है ये उठना है ऑफ और ये तुलू होना है ऑफ थाउजेंड ड्रीम्स एंड थ्रिल हजारों ख्वाबों और क्या थ्रिल्स मीन्स खौफों की यानी सूरज का ये तुलू होना हजारों ख्वाबों और हजारों खौफों का तुलू होना है मतलब शायर का ये है कि जब सुबह होती है तो इसके साथ बहुत से ख्वाब होते हैं मुख्तलिफ लोगों की और पास लोग जो है वो खौफ और हरास में होते हैं उनकी बाज लोगों की मुश्किलात होती हैं और बाज जो है वो खुश होते हैं तो सूरज का ये जागना जो है ये हजारों ख्वाबों और खौफों का जागना है उठना है एंड म्यूजिक और ये एक गीत है सिंगिंग जो गाती है और गाई जाती है इन द हिल्स
पहाड़ों में, यानी ये पहाड़ों में एक गाई जाने वाली एक गीत है, अपियन ऑफ इटर्नल स्प्रिंग, अपियन, और ये एक नगमा है, पियन मींस नगमा, और ये एक नगमा है ऑफ इटर्नल स्प्रिंग दैवी बहार का, यानी ये सूरज का ये घुटना जो है ये दैवी बहार का एक नगमा है, दैवी बहार का एक जो है एक मैसेज देता है, एक नगमा है, वॉइसेस जो आवाज देती है, द न्यू अवेकनिंग, नई बेदारी का, यानी जब सूरज तुलू होती है तो ये क्या है, ये वॉइसेस द न्यू अवेकनिंग, ये एक नई बेदारी का आवाज, नई बेदारी की आवाज जो है वो देती है, द डांस अवेक, और लास्ट इंसान जो है उसमें क्या कहते हैं शायद द डांस अवेक, सूरज का ये घुटना जो है, विस्पर्स, ये सरगुशिया है ऑफ पेंट ऑफ हार्मनीज, पेंट ऑफ हार्मनीज, पेंट ऑफ हार्मनीज, पेंट ऑफ मीन महबूस बंद, हार्मनीज मीन हम आहनिया, और विस्पर्स मीन सरगुशिया, यानी सूरज का ये उठना और तुलू होना जो है विस्पर्स ऑफ पेंट ऑफ हार्मनीज, ये पेंट ऑफ हार्मनीज महबूस हम आहंगियों की सरगुशिया है, with the mingled fragrance of the trees, mingled fragrance, mingled means यानी वो अमेज़ एक mingled means जो मखलूत होता है एक दूसरे के साथ वो मिला हुआ होता है उसे क्या कहते हैं mingled, so ये सूरज का ये जागना जो है whispers of pent up harmonies, ये महबूस हम आहंगियों की सरगुशिया है, with the mingled fragrance of the trees, दरख्तों की खुशबू की अमेज़श के साथ, faint, faint means कम हिम्मती, कमजोरी, snatches, snatch means छीन लेना, half forgotten नीम बोले, और song mean गीत, यानी faint snatches, faint mean कम हिम्मती, snatches छीन लेती है, कम हिम्मती जो है ये छीन लेती है अब half forgotten song नीम बोली गीतों को, यानी जब लोग कम हिम्मत होते हैं कमजोर होते हैं तो ये कमजोरी जो है ये लोगों की नीम भूली गीतों को छीन लेती है, यानी वो जब आजादी के बारे में सोचते हैं लेकिन इसके बाद उनमें कमजोरी होती है तो ये कमजोरी जो है फैट, ये कमजोरी जो है स्नेचेस, ये छीन लेती है अब हाफ फॉरगॉटन सॉन्ग नीम भूली गीतों को, और उसके बाद ये अपने आबा अजदाद और अपने लोगों को ये एक मैसेज देता है और उनको एक उम्मीद देता है, और शायर जो है आखिर में कहता है फादर्स, फादर्स मीन ए आबा अजदाद, थॉर्न एंड नम, थॉर्न मीन ये कियर का तड़पाम है, थॉर्न मीन फटा हुआ, इसका माना यहाँ क्या है, थॉर्न मीन गमजदा, फादर्स ए आबा अजदाद, थॉर्न गमजदा एंड नम, नम मीन बेहस, यानी ए गमजदा और बेहस आबा अजदाद, the boon of light, boon mean the flash, flash of light, flash mean chamak, the boon of light, the boon of light, roshni ki wo chamak, we crave jiska hum intezar karte the, yani jiska humne bahut zyada intezar kiya, await it long, crave mean iltimas karna, iltija karna, the boon of light, roshni ki wo chamak, we crave जिसका हम इल्तिमास करते थे, awaited long, और जिसका हमने बहुत ज्यादा इंतजार किया, has come, अब आ चुकी है, so it will be enough for today, and in the next video clip, inshallah we will discuss exercise of this unit. If you have any question in your mind, so you can mention your question in the comment box. Wassalamu alaikum.